ये IFB कंपनी का वॉशिंग मशीन है, हम डेमो देने जा रहे हैं। मॉडल नंबर है, मॉडल है 8.5 kg का है, 1400 RPM, मतलब 1 मिनट में 1400 RPM चलते हैं। ठीक है, उसके बाद आते हैं हम लोडिंग अनलोडिंग। लोडिंग अनलोडिंग सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये डोर है, डोर को यहाँ पर अंदर 2 फिंगर डाल के पुश करेंगे। ठीक है, इसको आराम से ही खोलना है, इसको पुश करेंगे ऑटोमेटिक दरवाजा खुल जाएगा। इसमें आपको 70% कपड़े डालेंगे। सबसे पहले छुट्टे कपड़े डालेंगे, एक करके छुट्टे कपड़े, खुले कपड़े डालेंगे और कपड़े को चेक करके डालेंगे। सेफ्टी पिन वगैरह, चाबी वगैरह चेक करके डालेंगे ना, जो भी हो पॉइंट्स वगैरह। तो यहाँ पे खुले कपड़े 70% और फिंगर की गैप रहना चाहिए। तो ये मशीन में जगह रहनी चाहिए, जगह रहेगा ना तो वॉश क्वालिटी अच्छा मिलेगा। अगर फुल लोड कर देंगे कपड़े की अच्छी क्वालिटी नहीं देंगे, इसके बाद फुल लोड में आपके कपड़े भी मैले जैसे रहेंगे ना। तो आपको इसमें 70% कपड़े ना है, 3% खाली रखना है। तो कपड़े हमने डाल दिए ना, खुले कपड़े डाल दिए। इसके बाद डोर लॉक करेंगे, डोर लॉक नहीं रहेगा तो मशीन चाबी नहीं होगा, तो इसमें किक करके आवाज आएगी, देखिएगा आया आवाज। तो आपको 70% ही डालना है। उसके बाद आते हैं डिटर्जेंट ट्रे। डिटर्जेंट है, इसमें डिटर्जेंट मतलब इसमें 3 खाने। ठीक है, इसमें मेन वॉश है, उसके बाद एटीट्यूड यूनिट है, उसके बाद ये आता है अपना प्री वॉश। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, लिक्विड के लिए अलग से दिया। तो आपको लिक्विड का यूज करना है तो यहाँ पे करेंगे ब्लू वाले ट्रे में। ठीक है, ब्लू वाले खाने में यूज करेंगे। उसके बाद इसको अगर हमको डिटर्जेंट पाउडर यूज करना है तो व्हाइट कपड़ों के लिए, व्हाइट कपड़ों में डिटर्जेंट पाउडर यूज करना है तो हम यहाँ मेन वॉश में डालेंगे, कपड़े के हिसाब से हम पाउडर डालेंगे। ठीक है, तो हमने लिक्विड यूज किया है IFB का, तो लिक्विड हमें डालना है, डाल दिए मेन वॉश में। फिर दूसरा है अपना बीच वाले खाने में एटीट्यूड, जैसे अपना नील वगैरह हो गया। फिर ये ड्रिल करते हैं, डिटोल वगैरह कपड़े में बैक्टीरिया मारने के लिए सब यूज करते हैं ना, ये सब डाल सकते हैं। और एक तीसरा नंबर में आता है, वो आता है प्री वॉश, जैसे आधार गंदे कपड़े मिले, मतलब ज्यादा गंदे कपड़े हो तो उसमें दोनों बाजू अपनी लिक्विड या पाउडर डिटर्जेंट जो भी हो डाल के यूज कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ आते हैं प्रोग्राम में, यहाँ से पावर करेंगे, वहाँ से स्विच चालू करेंगे, यहाँ से भी पावर करेंगे, आ गया नहीं। ठीक है, तो आते हैं पहले मिक्स सॉइल प्लस। मिक्स सॉइल प्लस में क्या होता है, जैसे अपनी पार्टी वगैरह में जाते हैं, घंटे 2 घंटे कहीं घूमने गए, पार्टी वगैरह में, शादी वगैरह में, तो कम गंदे कपड़े होते हैं तो मिक्स प्लस सॉइल को ही रखेंगे। ठीक है, इसमें आपका 1 घंटा 46 मिनट लगता है। फिर आपको इसमें 3.5 kg कपड़े डालना पड़ते हैं, ये 800 RPM पे चलेगा, 1 मिनट में 800 बार राउंड मारता है। ठीक है, फिर आते हैं यूनिफॉर्म। यूनिफॉर्म मतलब जैसे अपने स्कूल के ड्रेस हो गया, ऑफिस के ड्रेस हो गया, जैसे एक जैसे कपड़े दिखना, मतलब एक जैसे कपड़े दिखना और एक जैसे गंदे रहना, उसको यूनिफॉर्म भी एक ही जैसे कपड़े इसमें डाल के धुल सकते हैं। तो ये 1 घंटे 24 मिनट इसमें भी लगता है, 3 kg कपड़े इसमें भी डालना पड़ता है, और आपको 40 डिग्री टेम्परेचर पे धुलेगा, इसमें भी 800 RPM रहता है। फिर आते हैं सिंथेटिक डेली। सिंथेटिक डेली में मतलब लेडीज के कपड़े, सिंथेटिक कपड़े जैसे साड़ी वगैरह होते हैं ना, उसको धुले जाते हैं सिंथेटिक के कपड़े। उसमें आपको 3.5 kg कपड़े है, 800 RPM का है, और उसमें 40 डिग्री टेम्परेचर में धुल सकते हैं। ठीक है, फिर आते हैं कॉटन नॉर्मल। कॉटन नॉर्मल में क्या होता है कि रेगुलर की कपड़े, हमारे रेगुलर के कपड़े इसमें धुल सकते हैं। ठीक है, कॉटन नॉर्मल में रेगुलर के कपड़े धुल सकते हैं, इसमें भी 40 डिग्री है, इसमें RPM ज्यादा है, 1000 RPM है। ठीक है, फिर आते हैं स्पोर्ट वेयर, मतलब आपका स्पोर्ट के कपड़े, जैसे स्पोर्ट के कपड़े रहते हैं, खेलकूद के कपड़े, नाइटी वगैरह। ठीक है, इसको स्पोर्ट के कपड़े धुलते हैं, क्योंकि इसमें RPM 800 ही RPM रहता है और कपड़े भी अच्छे धुलते हैं। फिर आते हैं स्पिन ड्राई ड्रेन। स्पिन ड्राई ड्रेन में क्या होता है, जैसे आपको कपड़े भीगे हुए, सिर्फ कपड़े को सुखाना है, तो
तो इसमें डाल के भीगे हुए कपड़े सुखा सकते हैं, आसानी से सूख जाता है। फिर आता है क्रेडल वॉश। क्रेडल वॉश में जैसे आपका लहंगे होते हैं, लहंगे घाघरा लेंगे, वो महंगे कपड़े होते हैं, सितारे वगैरह, ठीक है, अपने महंगे कपड़े जो सितारे वगैरह रहते हैं वो उसमें क्रेडल वॉश में धुल जाएगा, क्योंकि ये क्रेडल वॉश में आरपीएम कम रहता है। इसके बाद ये धुलने की जैसे ही पूरा कंप्लीट नहीं करता, मतलब पूरे राउंड नहीं बदलते, धुलने की तरह सीधे धुलते ही, तो आराम से धुलते हैं कपड़े। तो कपड़े में रेशा वगैरह और सितारे वगैरह रहते हैं तो वो नहीं निकलता है, इसके लिए क्रेडल वॉश है, महंगे कपड़ों के लिए। रिंस प्लस स्पिन, तो नील वगैरह करना हो व्हाइट कपड़ों में, कपड़े रिंस होने से पहले अपने नील डाल के कर सकते हैं, डिटोल भी डाल सकते हैं, ठीक है, तो इसमें हाइड करने के लिए, ठीक है। तो इसमें बेबी वेयर में आपको छोटे बच्चों के कपड़े धुलने की, तो छोटे बच्चे के कपड़े एलर्जी वगैरह के ज्यादा रहते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या है कि 50 डिग्री टेम्परेचर में अगर ये बैक्टीरिया वाले कपड़े हो गए, बच्चे में छोटे बच्चे में बैक्टीरिया ज्यादा रहता है, तो बैक्टीरिया मारने के लिए हमको 40 डिग्री से 60 डिग्री टेम्परेचर चाहिए। तो हमने इसमें 60 डिग्री सेल्सियस तापमान है, मतलब गर्म पानी कर देते हैं उसमें, तो बैक्टीरिया वगैरह मर जाएगा। छोटे बच्चों के कपड़े धुलने, एंटी एलर्जी मतलब मेडिसिन के कपड़े, जैसे हॉस्पिटल वगैरह के एलर्जी वगैरह के होते हैं कपड़े हैं, उसके लिए मेडिसिन मतलब एलर्जी जिसको होता है ना, बैक्टीरिया वाले कपड़े, पसीने वाले कपड़े, इसको। तो इसमें भी बैक्टीरिया ज्यादा रहता है, क्योंकि हॉस्पिटल वगैरह के एलर्जी वाले हैं, तो इसमें भी आपको 2 kg कपड़े डालना है, फिर तो आपको 30 डिग्री टेम्परेचर पे धुले। आते बल्कि बेडिंग मतलब जैसे अपने पर्दे हो गए, जाली के पर्दे, फिर अपने सोफा के जो चादर वगैरह होते हैं ना, फिर अपने तकिया वगैरह ये सब धुलने के लिए, हाँ, तो उसको इसमें धुल सकते हैं। डेलिकेट्स कॉलर मतलब जो पतले कपड़े हो, एकदम पतले स्मूथ, मतलब पतले कपड़े हो उसको धुले जाते हैं। पतले वो अपने जो कमीज होते हैं ना, वो पतले देखते हैं, उसको धुले जाते हैं। फिर आते एक्सप्रेस वॉश में क्या होता है, इसमें कम टाइम में कपड़े धुलना है। एक्सप्रेस वॉश में जैसे हमने कई गोदरेज में अपने कपड़े रखे हैं, ठीक है, 1 महीने 2 महीने से रखे हुए कपड़े, तो कपड़े रखे उसमें स्मेल आने लगता है, थोड़ा स्मेल आता है, तो वो एक्सप्रेस वॉश के लिए, क्योंकि वो गंदे जाके गंदे नहीं रहते, सिर्फ उसको हमको स्मेल निकालना है, तो एक्सप्रेस वॉश भी हम रखते हैं, ठीक है। फिर आते हैं हम ऑप्शन में, ठीक है। तो आते हैं पहले ऑप्शन, यहाँ पे आते हैं हम टोटल रिंग्स प्लस मतलब इसमें 3 रिंग दिया है, 3 रिंग मतलब 3 रिंग्स दिया है, तो इसमें हम जितने बार रिंग्स कर सकते हैं, सिर्फ आपको 2 बार करना है, 2 बार करेंगे, 1 बार करना है, 1 बार करेंगे, 3 बार करना है, तो 3 बार ही करेंगे। तो हमको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, तो हमने ले लिया 2 बार रिंग्स ले लिया, ठीक है। इसके बाद हमको यहाँ ऑप्शन दिए, तो ऑप्शन हमको पहले ऑप्शन है हमारा फ्री वॉश में ज्यादा गंदे कपड़े, मतलब जो ज्यादा गंदे कपड़े होते हैं, तो हम ये डिटर्जेंट ब्यूटी ट्रे में दोनों बाजू थोड़े लिक्विड या डिटर्जेंट पाउडर डाल के यूज करते हैं, ठीक है। फिर आता है सोलेज में जैसे ज्यादा गंदे, तो हम सोलेज में एक लेस होता है, लेस में कम गंदे कपड़े धुल सकते हैं। इसके बाद हाई में ज्यादा गंदे कपड़े, ये हो गया हाई, यहाँ हाई पे सिंबल दिखता है, लेस में सिंबल नहीं दिखता है। फिर आता है शोक में कपड़े भिगो के रखना, मतलब वो भिगो के रखता है कपड़े को 10 से 15 मिनट
20 या आधे घंटे घंटे कपड़े भिगो के इसमें रख सकते हैं। फिर आता है कीको। कीको में क्या करता है, इसको भी टम्बलिंग कम करता है, मतलब वो घिसता नहीं, ठीक है, कपड़े को ज्यादा वो घिसता नहीं है। तो इसमें मोटर वगैरह बहुत स्लो में चलता है। फिर आपका लेकिन एक्शन कम रहेगा। हाँ, फिर आते हैं हम टाइम सेवर। टाइम सेवर में जैसे आपका कम गंदे कपड़े हो, ठीक है, कम गंदे कपड़ों के लिए, जैसे हमारे कम गंदे कपड़े तो उसमें हमको टाइम कम करना है, तो ये घंटे के टाइम में तो उसमें हम 20 से 15 मिनट टाइम कम कर सकते हैं। ये टाइम सेवर है, ठीक है। फिर आता है एंटी क्रीज मतलब जैसे हमने कपड़े प्रेस करवा लिए, ठीक है, हमने कपड़े प्रेस करा कर रोज करते हैं, तो इसमें कपड़े जब हमने डालते हैं तो कपड़े में फिर बहुत सारे सिकुड़ जाते, कपड़े सिकुड़पन आ जाता है। तो उसको इसमें अगर एंटी क्रीज कर देंगे तो कपड़े भी सिकुड़ेंगे नहीं, अंत में जब इस्त्री होता है तो कपड़े खोल जाता है, तो आपके कपड़े सिकुड़ापन नहीं रहेगा, आपका क्रीज सेम उसे बना रहेगा, ठीक है। फिर आता है हॉट रिंस में जैसे गर्म पानी में रिंस करना, खंगालना, गर्म पानी में कपड़े को खंगालने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे दिया टेम्परेचर तो आपको कुछ अलग से करना नहीं है, अगर करना हो तो आपको व्हाइट ही कपड़ों में करना होगा। तो यहाँ पे देते हैं टेम्परेचर, तो उसमें टेम्परेचर गर्मी के सीजन में तो टेम्परेचर का मुझे तो जरूरत नहीं रहता है, कोल्ड पे ही धोनी। गर्मी में हम टेम्परेचर नहीं लगाएंगे क्योंकि गर्मी में वैसे 40 से 30 डिग्री पानी गर्म रहता है, तो हमको गर्मी के सीजन में यहाँ पे कोल्ड ही रखना। देखिएगा ये कोल्ड हो गया, तो यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए, तो कोल्ड ही रखना है। और ठंडी में कम से कोई भी ऑप्शन चला सकते हैं। व्हाइट कपड़ों के लिए हमको 95 डिग्री पे धुलना है व्हाइट का। फिर आते हैं स्टील, जैसे स्टील में क्या होता है, आरपीएम होता है, स्पीड होता है, कपड़े सुखाने की स्पीड होती है, ठीक है। तो इसमें जैसे कपड़े के हिसाब से हमारा जैसे मजबूत कपड़े हैं तो हम आरपीएम उसको बढ़ा सकते हैं, तो हमारा जैसे ज्यादा कमजोर कपड़े सिलाई ज्यादा होगा तो उसको हम आरपीएम कम कर सकते हैं। तो आपको अगर कपड़े अगर नहीं सुखाना हो, आपको जैसे कहीं आपको जाना हो, 1 घंटे 2 घंटे आपको लेट आना है, तो कपड़े क्या है आरपीएम में पानी ड्रेन हो जाता है, पानी बाहर निकल जाता है ना, तो कपड़े ज्यादा टाइम तक रहते हैं, बात आने लगती है, ठीक है। तो उसको बात नहीं आने का था, हम आरपीएम इसको कम करते हैं 0 पे, तो 0 पे कर देंगे तो ये इसका हीट छोड़ देगा, ये स्टीम नहीं करेगा, आपका साफ पानी में आपके कपड़े पड़े रहेगा और स्मेल नहीं आएगा। जब भी हम आएंगे तो आपको ये आरपीएम बढ़ा देना, तो आपको जैसे ही बढ़ा के यहाँ पे स्टार्ट करेंगे आपका पानी ड्रेन हो जाएगा, ठीक है। फिर आते हैं डेली में क्या होता है, डेली में ऐसा होता है कि जैसे अलार्म घड़ी नहीं है, अलार्म घड़ी जैसे ही है, जैसे घंटे हमने शाम को सोते समय 6 बजे के टाइम डाल दिया, हमको 6 बजे सुबह उठना है, वैसे ये भी डेली है। तो हमारे घर में पानी लेट पास आता है, तो इसमें लेट पास आते तो हमने यहाँ पे लिक्विड डिटर्जेंट जो भी हो हमारे पास डाल दिए, कपड़े हमने यहाँ पे डाल दिए, खुले कपड़े अपने 70% हमने डाल दिए, ठीक है। 70% डाल के हमने सब कुछ ओके कर दिया है। सिर्फ हमको डेली करना है, यहाँ पे टाइमिंग सेट करना है। हमारे घर में 2 घंटे के बाद पानी आना, तो हमने 2 घंटे डाल के यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया। 2 घंटे के बाद ही हमारा पानी आएगा तो ऑटोमेटिक मशीन चालू हो जाएगा, जैसे ही पानी आएगा ऐसे हमारी मशीन चालू हो जाएगा, तो हमारे कपड़े धुल जाएंगे। फिर आता है फेवरेट है, ये ऑप्शन है फेवरेट, मतलब जो हमको रोज प्रोग्राम ऐड करना, मतलब चलाना है रोज का, तो ये फेवरेट मैंने ऑप्शन ऐड करना है। तो यहाँ से हम ऑप्शन ले लेते हैं फेवरेट, हमको जैसे हमको रोज के कपड़े कॉटन नॉर्मली धुलना, तो यहाँ पे ऑप्शन ले लेते हैं। पहले हम ले लिया स्पीड कितना लेना, 8 ले लिया, टेम्परेचर कितना ले 40 डिग्री ले लिया। फिर ऑप्शन है हमको क्या लेना है, 3 वाट ले लिया, यहाँ से सिलेक्ट कर दिया। फिर यहाँ से हमने प्ले कर, ये ऑप्शन सेट होता है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे फिर भी प्ले सेट हो गया, हमारा ऑप्शन सेट हो गया। फिर हम जो भी प्रोग्राम लगाना हो
ठीक है, हमने जो भी जुगाड़ लगा लिया, जैसे हमको लगाना है और प्रेडर वाश लगा दिया, हमारा प्रेडर वाश चालू हो गया। ठीक है, हमारा प्रेडर वाश चालू हो गया। फिर से हमको कॉटन को लगाना, तो यहाँ पे ऐसे करेंगे, हमारा कॉटन किया गया, ये ऐड हो जाता है, हमारा प्रोग्राम हमेशा ऐड हो जाता है। जब भी हमको कैंसिल करना है 3 सेकंड यहाँ पे पुश करेंगे, हमारा ऑप्शन कैंसिल हो जाएगा। फिर आते हैं अपने ये कपड़े धुल लिए, सब कुछ हमारे कपड़े धुल गए। ठीक है, कपड़े धुलने के बाद डोर आपने डोर खोल के, अभी तो लॉक हो गया है, 2 मिनट वेट करना होगा। तो हमने यहाँ पे स्विच बंद करके हमको डोर खोलना है। डोर खुल गया, उसके बाद कपड़े निकालेंगे। कपड़े निकालने के बाद हमको एक साफ कपड़े से, जो साफ कपड़ा हो, सूखे कपड़े से पूरा एक ग्लास पोंछेंगे। ठीक है, ग्लास को साफ करेंगे। इसके बाद ये रबड़ तो आपको रेगुलर ही साफ करना है, क्योंकि अपने हमारे कपड़े का जो मैल वगैरह रहते हैं सब आपके रबड़ में रहते हैं, वो सब इकट्ठे हो जाते हैं। तो अगर नहीं साफ करोगे तो रबड़ भी खराब हो जाएगा, आपको कपड़े का वॉश क्वालिटी अच्छा नहीं मिलेगा। तो हमको सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले हमको ये रबड़ क्लीन करना है, उसके बाद ग्लास को साफ करना है। तो ये सब हमको मेंटेनेंस रखना पड़ता है मशीन। ये हमारा वॉशिंग मशीन का